क्या लगता है तुझे आज धूप आएगी या बारिश आएगी? हाँ हाँ धूप आएगी। चल शर्त लगा, बारिश आएगी। बोला था ना बारिश आएगी। चलो मैगी बना। यार मैगी खाने का मजा ना बारिश में ही है वैसे। चाय मिल जाती ना। यार मौसम भी अच्छा हो रहा है, कपड़े भी नहीं सूखे होंगे बारिश की वजह से। एक काम करता हूँ, छुट्टी मार लेता हूँ ऑफिस की। यार थैंक यू मैगी के लिए, लेकिन अब मैं सो रहा हूँ, बारिश हो रही है बाहर। लाइट बंद कर दे यार ये।